कभी किसी इंसान को ना दोबारा दोस्त बनाओ, ना उसको अपनी जिंदगी में वापस आने दो जिसने या तो आपके किरदार पे कभी उंगली उठाई हो, जिसने कभी आपके रिश्तों को खराब करने की कोशिश की हो, या फिर जिसने आपके फाइनेंसेस जब आपकी प्रॉब्लम चल रही थी उसमें आपका मजाक उड़ाया हो या फिर आपको बर्बाद करने की कोशिश की हो। अगर इन सिचुएशंस में कोई भी इंसान कभी भी था, वो बाद में चाहे लाख माफी मांगे, वो नाकों से गिड़गिड़ाए, वो आपके पैरों में पड़ जाए, उसको अपनी जिंदगी में वापस कभी मत लेके आना, क्योंकि सांप भले डसे ना, जहर उसके पास होता है।